सबे मंगो पा इमनी तड़ा बंदा वहिले इमनी तड़ा मुंडा वहिले मंगो जरड़ा इजु जका वा उतेनी जंगल तकड़ मन्नु तेनी रहता वेजु अंबाई मंगो रो नालो तो चांजी की रो पाइपु तो चांजी की रो अनाई रो मुंडा तो चाहिए रो बंदा तो चाहिए ने सिनी पाना दे और करा जका बंदा वाहिनु मुंडा वाहिनु वाटर सेट वाहिनु इमनी मंगो इमनी सस्ता सका मंगो इमनी आदे चिचिम नायु इलिकी अबस्त मने इलिकी होर तमने जी इमनी गटे मंगो पानी पानी असुविधा सब अच्छी चाषबास किसी होना पानी कुआड्रु पानी आसुना आम जमी चाषबास जगह मरी जाऊे धान जमी किसी नहांती आमर करुच्ची कोसला मांडिया केड़ी जना तापर कांदलु सेतिक एका ऊपर पानी వచ్చాయిగా ఏ ऊपर पानी आसले तले पले जाए नदी रे चाष करले भी है ना आएगा। वर्ष धान चाष 15 पैकेट है अदा एकर जमी आउ मर्च गोटे 2 पैकेट हो टमाटो तो ये लगे आउ मांडिया गोटे 4-5 पैकेट मिलला माने सूर्य गोटे अदा पैकेट पर मिलला धान 10 पैकेट है मांडिया 2 पैकेट है सूर्यमुखी 1 पैकेट अगर तो बोल नहीं बोल अंटे कूली की आंच बीरो अक्कर अंटे 20 पैकेट आतु मांडिया 4 पैकेट मेड़ते आमटे पुण्य पर्व की आंच पुण्य पर्व दका तिच्च भी अंटे इंबी की कोई की तो आतु वाही लाऊ